बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप ये देख सकते हैं मेंजे ग्रुप का प्रोजेक्ट। इसके ये तकरीबन अंदर से रंग वगैरह हो गया है, तो ग्राफी वाले का काम ये स्पीड के साथ शुरू है और बहुत अच्छा काम हो रहा है। ये आपके सामने प्लाट नंबर 460 14 नंबर स्ट्रीट अली ब्लॉक, मेंजे ग्रुप का प्रोजेक्ट आप ये देख सकते हैं। साथ साथ आपको दिखाते रहते हैं वक्तन फ़क्तन। माशाल्लाह बहुत अच्छा काम हो रहा है। ये आप देख सकते हैं। फिर वापस इधर ही आ गए। ये